السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم فيما رواه واثلة بن الأسقع رضي الله تعالى عنه قال لا يزال الناس بخير أو لا تزالون بخير ما دام فيكم من رآني وصاحبني ووالله لا تزالون بخير ما دام فيكم من رآني من رأى من رآني وصاحب من صاحبني ووالله لا تزالون بخير ما دام فيكم من رأى من رأى من رآني ومن صاحب من صاحب من صاحبني أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. محترم مكرم علماء کرام، خصوصیت کے ساتھ برادری محترم فضیلۃ الشیخ ابو زید ضمیر حفظہ اللہ، دیگر تمام قابل احترام بزرگوں، قابل احترام ماؤں اور بہنوں، حوصلہ مند نوجوانوں، عزیز بچوں، تمام حاضرین سامعین، آج کے اس اجتماع میں، اس پروگرام میں اس موضوع پر کچھ باتیں آپ حضرات کے سامنے عرض کرنی ہیں. وہ آپ نے دیکھا ہے منہج صحابہ سے اعراض کا انجام، منہج صحابہ سے دوری کا خمیازہ، اس کا نتیجہ کیا ہوتا ہے. اصل میں یہ موضوع بڑا ہی اہم ہے، بلکہ یہ ہمیشہ اہم رہا ہے، آج اس کی اہمیت بہت زیادہ ہے. اور وجہ یہ ہے کہ اتنے سارے اختلافات، اتنے سارے انحرافات، اتنے سارے فتنے، اتنے سارے مسائل عقیدے کے، عبادات کے، فکر کے، رجحان کے اتنے سارے ہو چکے ہیں کہ اس وقت اس کی اہمیت اسی لیے زیادہ بڑھ گئی ہے کہ اس کا سبب اور اس کی وجہ جو ہے وہ یہی ہے کہ لوگوں نے صحابہ کے منہج سے، ان کے راستے سے اعراض کر لیا ہے. جو راستہ صحابہ کا اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل و کرم سے امت کے لیے آئیڈیل ہے، قیامت تک آنے والی انسانیت کے لیے نمونہ ہے، اسے چھوڑ دینے کی وجہ سے، اس سے دوری اختیار کرنے کی وجہ سے، اسے منہ موڑ لینے، اس سے پہلو تہی اختیار کرنے کی وجہ سے، بلکہ اس سے بھی زیادہ آگے بڑھ کے خود صحابہ کرام جو آئیڈیل ہیں، ان کی شخصیتوں کو مجروح کرنے کی وجہ سے، انہیں ہی ناقابل اعتبار قرار دینے کی وجہ سے، انہیں کی ذاتوں میں، انہیں کی شخصیتوں میں کیڑے نکالنے کی وجہ سے، ان کے دین کو، ان کی امانت کو، ان کے عقیدے کو، ان کے عدل کو، ان کے انصاف کو، ان کی دیانت داری کو مختلف انداز سے مجروح کرنے کی کوشش کرنا، یہ بہت خطرناک راستہ ہے، جس کی وجہ سے یہ سارے مسائل پیدا ہو رہے ہیں، جو انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ اس میں سے کچھ باتوں کی طرف اشارہ کیا جائے گا. اچھا، مستقبل میں چونکہ فتنوں کی کثرت کی طرف اشارہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ہے کہ کثرت سے فتنے دنیا کے اندر عام ہوں گے، بہت زیادہ اختلاف جو میرے بعد رہیں گے وہ دنیا میں دیکھیں گے، تو یہ پیشین گوئیاں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہمیں بتلاتی ہیں کہ آنے والا دن اور بھی زیادہ مشکل ہے، آنے والا دن اور بھی زیادہ پیچیدہ ہے. کسی اور اعتبار سے بات نہیں ہو رہی ہے، ایمان و عقیدے کے اعتبار سے، منہج پر چلنے کی وجہ سے، چلنے کے حوالے سے، اسی طرح سے فکر اور رجحان کے اعتبار سے، سوچ کے اعتبار سے، کہ اس میں کافی کچھ فساد مستقبل میں آنے والا ہے. میرے بھائیوں، میرے بزرگوں، چونکہ وقت بہت زیادہ کشادہ نہیں ہے،
कि बहुत ज़्यादा खुल करके मुख्तलिफ गोशों पर आपके सामने गुफ्तगू की जाए। आप अल्लाह के फ़ज़्लो करम से उसकी तौफीक से मुस्तकिल मनहजी मौजूआत पर खिताबात दुरूस सुनते रहते हैं और इस तरह के मनहजी और उसूली मौजूआत पर मसाइल के जवाबात अल्हम्दुलिल्लाह तशफ़ी बख्श किताब सुन्नत और सलफ़ उम्मत के मौक़िफ़ और मनहज के मुताबिक पाते रहते हैं। ये अल्लाह तबारक व तआला का फ़ज़ल है, उसका करम है, उसका एहसान है। तो बहरहाल बहुत ज़्यादा तफसील में जाने के बजाय मैं चाहता हूँ कि सरसरी तौर पर इतना इशारा कर दिया जाए, चूँकि उनवान में ये चीज़ बहुत खसूसियत के साथ बताई जा रही है कि सहाबा के मनहज से दूरी अख्तियार करने का अंजाम क्या है। तो क्या बात है, क्या वजह है कि सहाबा के मनहज की बात की जा रही है कि उनसे दूरी का अंजाम पता लगाया जाए। क्या बात है कि सहाबा की राह से एराज करने की वजह से क्या खतरनाक मसाइल, क्या खतरनाक हालात ईमान के अकाइद के मनहज के फिक्र के और आमाल के सलूक के पैदा हो रहे हैं, उस हवाले से क्यों बात की जा रही है, क्या मसला है, सहाबा ही क्यों, क्यों सहाबा, सहाबा के बाद वाले क्यों नहीं, उनके बाद वाले क्यों नहीं, उनके बाद वाले क्यों नहीं, पिछले 500 साल पहले क्यों नहीं, 200 साल पहले क्यों नहीं, इस सदी के इससे पहले के बड़े बड़े लोग गुजरे हैं उनका क्यों नहीं नाम लिया जाता कि उनका उनको ना मानने की वजह से क्या मसाइल पैदा हो रहे हैं। बल्कि मसला तो ये है कि उस पर यह बात करनी है कि सहाबा के मनहज से दूरी अख्तियार करने का अंजाम और गैर सहाबा में ऐसे लोगों के मनहज पर चलने की वजह से जो खतरनाक मसाइल पैदा हुए उनका क्या अंजाम हुआ और उसकी वजह से क्या अंजाम और क्या हालात हमें दिखाई दे रहे हैं, इस पर गुफ्तगू होनी चाहिए। और इस सिलसिले में कुछ बातों की तरफ इशारा मैं इंशाअल्लाह तबारक व तआला करने की कोशिश करूंगा। कुरान करीम की एक आयत करीमा आपके सामने पढ़ी गई है और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस में से एक हदीस भी आपके सामने पढ़ी गई है। उस रिवायत को इमाम इब्ने अबी आसिम ने सुन्ना में नकल किया है और अल्लामा अल्बानी रहमतुल्लाह अलैह और दीगर मुहद्दिसीन ने अपनी किताबों में इस रिवायत को सही करार दिया है। तो मसला क्या है, अल्लाह तबारक व तआला के कलाम की जो आयत करीमा आपके सामने पढ़ी गई है, इस आयत करीमा में हकीकत में इस उनवान का बहुत ही ज्यादा जामे कामिल और शामिल जवाब दे दिया गया है। सहाबा के रास्ते से दूरी अख्तियार करने का अंजाम क्या है, दुनिया में उसका बुरा अंजाम क्या है, आखिरत में उसका बुरा अंजाम क्या होगा, इन तमाम बातों को रब्बी जुल जलाल ने इस आयत करीमा में बयान फरमा दिया है। अगर आप सिर्फ तर्जमा इसका पढ़ें तो बात समझ में आ जाएगी और तफसीलात पढ़ें और उसके बाद उसको अमली तौर पर देखें अपने माहौल में, वतन अजीज हिंदुस्तान के हालात पर नजर रखें और मजबूरी तौर पर पूरी दुनिया के गोशे गोशे में क्या हालत इजार है, इस्लाम के नाम लेवाओं की, इस्लाम का हवाला देने वालों की, अल्लाह तबारक व तआला और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, मेरे भाइयों का के नाम लेवाओं की क्या हालत है, उनके दीन का, उनके ईमान का, उनके अकीदे का, कितना कितना वो बिखर गए हैं, कितना वो दूर चले गए हैं, कितना वो बहक गए हैं, कितने वो इन्हराफ का शिकार हो गए हैं, मेरे भाइयों इसका अंदाज़ आप लगा सकते हैं। तो कुरान करीम की आयत में अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है, वमन युशाक़िक़िर रसूला मिन बादी मा तबय्यना लहुल हुदा, जो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुखालफत करता है, जो शिकाक करता है, शिकाक का मतलब होता है हट जाना, निकल जाना, कट जाना, जिसको हम आम लफ्ज में बोलते हैं मुखालफत, तो जो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुखालफत करते हैं या जो करता है या जो करेगा, मिन बादी मा तबय्यना लहुल हुदा, हिदायत के वाजे हो जाने के बाद, यानी हिदायत उसके सामने आ चुकी है, रास्ता आ चुका है, खैरुल हुदा हुदा मोहम्मद, खैरुल हदी हदी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हादी, आपकी सुन्नत, आपका रास्ता, आपकी गाम, आपकी डगर, जो कुछ आपने दिया अपनी 23 साल दौरे नबूवत के अंदर, जो उसकी मुखालफत करते हैं, हिदायत के आ जाने के बाद, तरीके नबी आ जाने के बाद, राह नबी आ जाने के बाद जो मुखालफत करते हैं, अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है, वायत और मोमिनों के रास्ते के अलावा के रास्ते पर चलता है, मोमिनों के रास्ते से एराज करके, उससे दूरी अख्तियार करके गैरों के रास्ते की पैरवी करता है। जो लोग ऐसा करते हैं अल्लाह तबारक व तआला अंजाम बताता है।
اب دیکھیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کا تذکرہ کر دیا گیا، مخالفت کرنے والوں کا انجام بیان کیا جا رہا ہے، ساتھ ہی ساتھ سبیل المؤمنین چھوڑنے والے، سبیل المؤمنین کو چھوڑ کر کے، مومنوں کی راہ کو چھوڑ کر کے دوسری راہ پر چلنے والے، دوسری راہ کی پیروی کرنے والوں کا انجام بیان کیا جا رہا ہے۔ یہاں ایک بات سمجھ لیں کہ صحابہ کرام کی بات کرتے ہیں تو یہ کوئی نہ سمجھے، کسی نے یہ بات بھی کہہ دی کہ تم بار بار صحابہ کی منہج، صحابہ کے منہج کی بات کرتے ہو، نبی کو تم نے کہاں چھوڑ دیا؟ یاد رکھو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تربیت میں رہنے والے وہ صحابہ آپ کے ساتھ پاس پر، آپ کے یہاں پروردہ، آپ کی تربیت میں رہ کر کے اور آپ کے یہاں پرورش پا کر کے وہ صحابہ کرام جس راستے کو پائے اور جس راستے پر چلتے رہے، جس راستے کو پوری امانت اور دیانت کے ساتھ امت کے اگلوں تک پہنچانے کے لیے قربانیاں دی، ان صحابہ کرام کا نام اسی لیے ہم لے رہے ہیں کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت میں رہنے کا اور ان کے ساتھ ہونے کا شرف اللہ تبارک و تعالیٰ نے انہیں عطا فرمایا ہے، اس لیے ہم صحابہ کرام کا نام لیتے ہیں۔ اس لیے یہ غلط فہمی نہیں ہو، کوئی یہ غلط فہمی نہ پھیلانے کی کوشش کرے کہ بھلا کیوں تم صرف صحابہ کا نام لیتے ہو، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہاں چلے گئے؟ یہ دیکھو رب ذوالجلال اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کی بات کر رہا ہے اور اطاعت سے نکل جانے والوں کی بات کر رہا ہے، اسی کے ساتھ ساتھ مومنوں کے راستے کو چھوڑ کر کے دوسرے راستے پر چلنے والوں کی بات کر رہا ہے۔ یہی مومنوں کا راستہ، صحابہ کا راستہ ہے۔ سبیل المؤمنین میں اس فہرست میں سب سے پہلے یہ صحابہ کرام ہیں، ایمان والوں کا سب سے پہلا طبقہ اور سب سے پہلا بیت صحابہ کرام کا ہے، اسی لیے مومنین میں سب سے پہلے صحابہ کرام ہیں۔ اور جب آیت کریمہ اتری تھی اس وقت تو صحابہ کے سوا مومنوں میں کوئی نہیں تھا، وہی صحابہ ہی تھے جو مومنین کہلائے اور انہی کے راستے کی پیروی کی بات اللہ تبارک و تعالیٰ کر رہا ہے۔ ایک بات آپ سمجھیں، رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت اور صحابہ کرام کے راستے کو چھوڑ کر کے دوسرے راستے کی پیروی کرنا، یہ دونوں انداز سمجھیں، اسلوب سمجھیں، حکم رسول کی مخالفت، ظاہر سی بات ہے اس انداز کی بات امت میں کسی اور کے بارے میں نہیں کہی جا سکتی کہ فلاں کے حکم کی مخالفت کیوں کرتے ہو، لیکن حکم رسول پر چل کر جو راستہ صحابہ کرام کو ملا اس راستے پر چلنا ضروری ہے، اس راستے کے علاوہ کسی اور راستے پر چلنا یہ انسان کے لیے خطرناک ہے۔ انجام کیا ہوگا صحابہ کرام کے منحص سے دوری اختیار کرنے کا؟ نُوَلِّهِ مَا تَوَلَّا وَنُسْلِهِ جَهَنَّمَ وَسَاءَتْ مَصِيرًا، اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے ہم اسے اسی طرف پھیر دیں گے، اسی طرف گھما دیں گے جس طرف وہ گھوم رہا ہے۔ اب وہ کہاں کہاں گھوم رہا ہے؟ شرک کی طرف گھوم رہا ہے، کفر کی طرف گھوم رہا ہے، بدعت کی طرف گھوم رہا ہے، خواہشات نفسانی کی طرف گھوم رہا ہے، عقل پرستی کی طرف گھوم رہا ہے، اعتزال کی طرف گھوم رہا ہے، رافضیت کی طرف گھوم رہا ہے، خارجیت کی طرف جا رہا ہے، مختلف انداز کے فرقے بن رہے ہیں اور ان راستوں پر چل رہا ہے، اسی طرف مڑ رہا ہے، اسی طرف گھوم رہا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے نُوَلِّهِ مَا تَوَلَّا، ہم اسے اسی طرف گھما ہی دیں گے جس طرف وہ گھوم رہا ہے، جس طرف وہ رخ کر رہا ہے۔ صحابہ کا طریقہ چھوڑ دیا، مومنوں کا راستہ اس نے چھوڑ دیا، اس لیے اب اسے جس طرف جانے کی چاہت ہے، جس طرف وہ مڑ رہا ہے، مائل ہو رہا ہے، ہم اسی طرف اسے مائل کر دیں گے، اسی طرف گھما دیں گے، پھیر دیں گے۔ یہ دنیا کا انجام ہے، دنیا میں جس نے صحابہ کا طریقہ چھوڑا، صحابہ کا راستہ چھوڑ کر کے ان کا منہج، منہج کسے کہتے ہیں؟ سیدھا راستہ، روشن راستہ، کجی کے بغیر راستہ، سمپل اور آسان راستہ، تکلفات سے دوری کا راستہ، انحرافات سے محفوظ راستہ، عقل پرستی سے، خواہشات نفسانی سے آزاد راستہ، اس راستے کو جن لوگوں نے چھوڑا اس کا انجام یہی ہوگا کہ وہ جس طرف جانا چاہ رہے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ اسی طرف ڈال دے گا۔ کیوں؟ اس لیے کہ راہ ہدایت چھوڑ دیا، تو ہدایت ایک ہے، راہ ہدایت ایک ہے، نور
एक है, अब उसको छोड़ने के बाद बकिया सारे रास्ते जलालत के रास्ते हैं, सारे रास्ते इन्हिराफ के रास्ते हैं, गुमराही के रास्ते हैं। इसलिए ये बात वाज़े हो जानी चाहिए कि अब सहाबा का रास्ता छोड़ा तो न जाने कितने रास्तों की तरफ लोग जा रहे हैं, न जाने कहां कहां लोग रुझान कर रहे हैं, उसी तरफ अल्लाह तबारक व तआला फेर देगा तो दुनिया में ये अंजाम होगा। राफिजियत की तरफ जाने वाला राफिजी हो जाएगा, खारजियत की तरफ जाने वाला खारजी हो जाएगा, अकलानियत की तरफ जाने वाला अकलानी हो जाएगा। मेरे भाइयों, दंगे फसाद की ज़हनियत रखने वाला दंगे फसाद की तरफ चला जाएगा। खुरूज का अकीदा, तकफीर का अकीदा, इस्लामी समाज और मुआशरे को जाहिली मुआशरा करार देने का अकीदा रखने वाले लोग उसी तरफ चले जाएंगे। ऐसे सारी बिदतें जितनी हैं सब के सब उसी बिदतों के अंदर डूब जाएंगे, उसी में गर्क हो जाएंगे, उसी में बह जाएंगे। उन्हें फिर राह हिदायत मिले ना मिले ये तो अल्लाह तबारक व तआला की तौफीक है और उसका उसकी कोशिश है कि अगर वो आना चाहेगा तौबा कर लेगा तो अल्लाह तबारक व तआला उसे राह रास्त दिखा देगा। आखिरत में क्या होगा, वह नुस्लीही जहन्नम, और हम उसे जहन्नम रसीद कर देंगे, आखिरत में उसे जहन्नम रसीद कर देंगे। ये जहन्नम रसीदी दायमी भी हो सकती है अगर ये नुवल्ली ही मा तवल्ला, जहां जाना चाहेगा हम उसी तरफ फेर देंगे। अगर ये वाकई ईमान से निकल जाने वाला रास्ता है, अगर ये ईमान से बरगश्ता हो जाने वाला रास्ता है कि आदमी मुतवज्जे हुआ, माइल हुआ, चला गया तो ईमान से हाथ धो बैठा, कुफर में शिर्क में दाखिल हो गया तो फिर इसका अंजाम क्या बनेगा, नुस्लीही जहन्नम, उसे हम हमेशा उसे हम जहन्नम में दाखिल कर देंगे, यानी हमेशा हमेशा के लिए दाखिल कर देंगे। लेकिन अगर जलालत की हद शिर्क और कुफर तक नहीं पहुंची है तो फिर वो जहन्नम में इतने दिन रहेगा, इतनी मुद्दत रहेगा कि वो मौकत चीज रहेगी और फिर अपनी सजा भुगतने के बाद वो अल्लाह तबारक व तआला के फजल से बाहर भी आ जाएगा। लेकिन नुस्लीही जहन्नम, वो जहन्नम रसीद किया जाएगा अपनी बदअकीदगी की बुनियाद पर, अपनी मनहज की फसाद की बुनियाद पर, क्योंकि उसने सहाबे किराम का रास्ता छोड़ दिया है। अल्लाह के नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेशुमार हदीसें आप सुनते रहते हैं, खैरुन नासी करनी, सबसे बेहतरीन जमाना मेरा जमाना है, फिर उसके बाद वालों का, फिर उसके बाद वालों का, ये बातें हम सुनते रहते हैं। ऐसी वो बातें, फअलैकुम बिसुन्नती व सुन्नतिल खुलफाए राशिदीन, मेरी सुन्नत को पकड़ना दुनिया में बड़ा इख्तलाफ हो जाएगा और मेरे खुलफाए राशिदीन की सुन्नत को। और दीगर रिवायतों में अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने उमूमी तौर पर सहाबे किराम का तज़किरा फरमाया है। ये सारी हदीसें हम सुनते रहते हैं, इससे सहाबे किराम का नाम इसीलिए लिया जा रहा है कि उनके रास्ते पर चलना कुरान करीम वाजिब करार देता है, उनके रास्ते पर चलना सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाजिब करार देती है। और ये मेरे भाइयों, अल्लाह के नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो हदीस भी हमारे सामने है, इब्ने अबी आसिम की, पहला टुकड़ा गौर करें। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ला तज़ालूना बी खैरिन, ला तज़ालूना बी खैरिन, मा दाम फीकुम मन रानी व साहबनी, तुम हमेशा हमेश भलाई में रहोगे, ऐ मेरी उम्मत के लोगों हमेशा हमेश भलाई में रहोगे, हमेशा खैर में रहोगे, हमेशा नेमतों में रहोगे, हमेशा हिदायत में रहोगे, हमेशा सुरखरुई में रहोगे, हमेशा इज्जत और शान और शौकत में रहोगे, हमेशा अमन अमान और शांति में रहोगे। खैर में सारा खैर शामिल है, सारा खैर शामिल है, दुनिया की सारी खैर, आखिरत का सारा खैर शामिल है। ला तज़ालूना बी खैरिन, हमेशा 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 बराबर भलाइयों में रहोगे। मा दाम फीकुम मन रानी व साहबनी, जब तक वो लोग तुम्हारे बीच में रहेंगे जिन्होंने मुझे देखा है और मेरे साथ में रहे हैं, मुझे देखने वाले और मेरी सोहबत अख्तियार करने वाले जब तक तुम्हारे बीच में हैं तब तक तुम भलाई में रहोगे। मेरे भाइयों, ये कौन है जिन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा, ये कौन है जिन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साथ पाया, आपकी सोहबत से सरफराज हुए, आपके साथी बने, आपकी सहाबियत का मकाम मिला, यह है सहाबियत। सहाबे किराम मन साहबनी, जिसने मुझे देखा और मेरा साथ पाया।
दुनिया में यह मकाम किसी और को हासिल नहीं है कि किसी ने नबी को देखा हो और आपका साथ पाया हो, यही मकाम है। अल्लाह के नबी फरमाते हैं, खैरियत का भलाई का राज यह है कि जब तक ये तुम्हारे बीच में है, अब हमारे बीच में सहाबा तो नहीं है लेकिन राह सहाबा हमारे बीच में है, मनहज सहाबा हमारे बीच में है, सहाबा की डगर हमारे बीच में है, सहाबा का अकीदा हमारे बीच में है, सहाबा की इबादत हमारे बीच में है, सहाबा का मनहज हमारे बीच में है, सहाबा की सुन्नत पर अमल करने का जज्बा हमारे बीच में है, सहाबा का जिहाद हमारे बीच में है, सहाबा की कुर्बानी हमारे बीच में है, सहाबा का ईमान हमारे बीच में है, सहाबा की अदालत हमारे, गोया कि सहाबे किराम का रास्ता और सहाबे किराम की डगर हमारे बीच में है, तो यूं जानो कि सहाबा हमारे बीच में है। मेरे भाइयों, जब तक ये हालत हमारी रहेगी तब तक हम खैर में रहेंगे, भलाई में रहेंगे। मेरे भाइयों, बातें बहुत सारी हैं और आप जानते हैं कि इस तरह के मौजूदात पर बहुत सारी तफसीली बातें उम्मत के उलमा ने भी लिखी हैं। मैं चाहता हूं कि तफसील में मजीद न जाऊं और आइए इस नुक्ते पर गुफ्तगू करें कि ये रास्ता है सहाबे किराम का, ये मनहज है सहाबे किराम का, इससे दूरी अख्तियार करने का अंजाम क्या होगा। सरसरी तौर पर आयत करीमा ने जवाब दे दिया है कि दुनिया में भटक जाओगे, बहक जाओगे, गुमराह हो जाओगे, अल्लाह तबारक व तआला भी अपना सहारा हटा लेगा, जाओ जहां जाना चाहते हो चले जाओ। खारजियत की, राफजियत की, बिदात की, अकलानियत की, हवस परस्ती की, नफसानियत, जहां जहां जाना चाहते हो जाओ। नुअल्लिही मा तवल्ला, जहां वो जाना चाहेगा हम उसी तरफ उसे फेर देंगे, ये दुनिया में होगा। और जाओ, इंशाल्लाह भी मैं आपके सामने कुछ बातें बतौर याद दहानी अर्ज करना चाहता हूं। ये देखो, ये अंजाम है, सहाबा का रास्ता छोड़ा ये हो गया, सहाबा का रास्ता छोड़ा ये हो गया, सहाबा का मनहज छोड़ा ये हाल हो गया उम्मत का। मैं बात करूंगा इंशाअल्लाह तबारक व तआला मेरे भाइयों, और आखिरत में अंजाम क्या होगा, जहन्नम का दाखिला। ये खतरनाक मसला जहन्नम का दाखिला बताता है कि ये नुअल्लिही मा तवल्ला, जिधर जाएगा उधर ही हम फेर देंगे। ये कोई मामूली मसला नहीं है, ये कोई मुस्तहब का मसला नहीं है, ये कोई फजीलत का मसला नहीं है, बल्कि ये मसला ईमान का है, ये मसला अकीदे का है, ये मसला इबादत का है, ये मसला मनहज का है, जिसके नतीजे में जन्नत और जहन्नम के फैसले होते हैं, जिसके नतीजे में जन्नत और जहन्नम लाजिम आ जाते हैं। इसलिए जानना जरूरी है मेरे भाइयों कि सहाबा का रास्ता छोड़ने का अंजाम क्या होगा और क्या हो रहा है, क्या हो गया है। आइए मैं आपके सामने बहुत इख्तिसार के साथ चंद बातें आपके सामने रखना चाहता हूं। सबसे पहले, सहाबे किराम का मनहज है क्या? सहाबे किराम का मनहज चंद लफ्जों में याद कर लें, मुतलक तौर पर तस्लीम। सहाबे किराम का मनहज क्या है? अत-तस्लीमुल मुतलक, अल-इस्तिस्लामुल मुतलक, मुतलक तौर पर बगैर किसी कंडीशन के, बगैर किसी शर्त के, बगैर किसी चू चिरा ऐसे वैसे, बगैर किसी ऐसी चीज के मुतलक तौर पर तस्लीम, जो अल्लाह तबारक तआला की तरफ से आ गया, आमन्ना व सद्दकना, समेना व अताना, जो नबी की तरफ से आ गया, समेना व अताना, आमन्ना व सद्दकना, ए नबी आपका हुक्म आ गया, आपका कौल आ गया, आपका फेल आ गया, आपका तरीका मिल गया, हमने ईमान कबूल कर लिया, हमने तस्लीम कर लिया, हमने तस्दीक कर दिया, और हम इस बात का ऐलान करते हैं, इस बात का ऐलान करते हैं कि सुन रहे हैं और इसकी पैरवी करेंगे, इताअत करेंगे, एक बाल के मुंह के बराबर, सरे मुंह जिसे कहा जाता है, हम इन्हिराफ करने के लिए हरगिज हरगिज आमादा नहीं है। जो भी हुक्म रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आएगा, जो भी फरमान आएगा, तो मुतलक तस्लीम कर लेना, अपनी अकल को, अपनी ख्वाहिशात को, अपने जज्बात को, अपनी भावनाओं को, अपनी तमन्नाओं को, अपनी पार्टियों को, अपने बड़ों को, अपनी शख्सियतों को, अपने इमामों को, अपने पीरों को, अपने रसूलों को, अपने बाप दादों को, अपनी रीतों रिवायतों को, किसी भी चीज को नबी के हुक्म के सामने, अल्लाह के हुक्म के सामने खातिर में नहीं लाएंगे। ये खुलासा है सहाबे किराम के मनहज का। तस्लीम मुतलक आम बात है, बिना किसी इस्तिस्ना के, ये सहाबे किराम का तरीका था और यही सहाबे किराम का मनहज है। जब हमने ये मनहज छोड़ा, जब हमने ये रास्ता छोड़ा, तो मुश्किलात खड़ी हो गई। मैं यश मिनकुम बादी फसयर इख्तिलाफन कसीरा, जो लोग मेरे पास जिंदा रहेंगे बहुत ज्यादा इख्तिलाफ देखेंगे। कितना इख्तिलाफ होगा? 2, 4, 6, 8, 10, 9, कसीरा, बहुत ज्यादा इख्तिलाफ देखेगा।
हमने देखा है, आप देख रहे हैं, हमारे आने वाली बाद आने वाली नस्लें भी देखेंगी, कितने इख्तिलाफात, कितने फिरके। अल्लाहु अकबर, इंसान शुमार नहीं कर सकता, इंसान शुमार नहीं कर सकता। अभी तो कुर्बे कियामत के फितनों का आने का सिलसिला अल्लाह तबारक व तआला जानता है शुरू हुआ नहीं हुआ। चंद छोटी छोटी निशानियां दिखाई दे रही हैं और आने वाली निशानियां अल्लाह तबारक व तआला जब उसे जाहिर करेगा न जाने क्या हालत हो जाएगी हमारी। लेकिन याद रखो, नजात के लिए, बचाव के लिए, तहफ्फुज़ के लिए, जन्नत के लिए, हिदायत के लिए अल्लाह के नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने रहने वाले जो सहाबा थे उन्हीं की नक्शे पर, उन्हीं के नक्शे कदम पर, उन्हीं की राह पर, उन्हीं के मनहज पर, उन्हीं के डगर पर हमें कायम रहना, इस्तिकामत के साथ, साबित कदमी के साथ जमे रहना जरूरी है। वरना ये थपेड़े, ये तूफान गुमराहियों के, ये आदियां इनहिराफात की, जलालत की, हमें न जाने कहां ले जाकर के छोड़ देंगी। मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्गों, बहरहाल ये बात इख्तलाफ, ये बात सरसरी तौर पर आ गई, सहाबे किराम के मनहज से इन्हिराफ करने का, उससे दूरी अख्तियार करने का, उससे कटने का अंजाम सबसे पहला मसला क्या है? हमारा अंजाम ये हुआ कि हमने सहाबा का रास्ता छोड़ा, तो एक रास्ते पर न चलने की वजह से, कई रास्तों पर चलने की वजह से कई फिरकों में तकसीम हो गए। याद करो सहाबे किराम की तादाद हज्जतुल विदा में सीरत की किताबों की रोशनी में 100,000 से ज्यादा थी। वो सहाबा 100,000 से ज्यादा थे, 114,000 किसी ने और कम बेश बताया, 100,000 से 125,000 के बीच में। लेकिन बता भला बताओ कि क्या इस दौरे सहाबा में कोई आपको फिरका मिलेगा, कोई धड़ा मिलेगा, कोई टोली मिलेगी, कोई अबू बकर सिद्दीक का नाम लेकर के सिद्दीकी कोई रास्ता अलग बना लिया हो, मसलके सिद्दीकी, मसलके फारूकी या मसलके मसलके उस्मानी और आलवी, आपको कुछ नहीं मिलेगा मेरे भाइयों। आपको कहीं दूर दूर तक सहाबे किराम की जिंदगी में, उनकी सीरत में, उनके पूरे दौर में आपको कोई फिरका, कोई इख्तलाफ इस माने में कि धड़बंदी हो जाए, आपको नहीं मिलेगा। पहला नतीजा, पहला अंजाम क्या हुआ उम्मत का? जब उम्मत ने सहाबा का रास्ता छोड़ा तो उम्मत फिर फिरकों में तकसीम हो गई। वो रास्ता पकड़ लिया जो रास्ता मुशरिकीन का था, वला तकूनु मिनल मुशरिकीन मिनल लदीना फर्रकू दीनहुम वकानू शियान कुल्लु हिज्बिम बिमा लदैहिम फरीहून। अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है मुशरिकीन की तरह से नहीं होना है तुम्हें, मुशरिकीन की तरह नहीं होना है जिन लोगों ने अपने दीन के टुकड़े कर लिए, न जाने कैसे कैसे अकीदे, अल्लाह की तौहीद को बांट बांट करके न जाने कौन कौन से रास्ते शिर्क अख्तियार कर लिए। तुम्हें ये रास्ते अख्तियार नहीं करना है। हर फिरका, हर पार्टी जिस रास्ते पर चलती है उसी पर मस्त मगन है, तुम्हें इस रास्ते पर नहीं चलना है। याद रखो मेरे भाइयों, सहाबे किराम का रास्ता छोड़ा तो फिरकों में बट गए, टोलियों में बट गए, हमारी हवा उखड़ गई और हम पस्पा हो गए, हम दुनिया में जलील हो गए, रुसवा हो गए। याद रखें, ये सबसे बड़ा खसारा जो हुआ है कि इत्तेहाद की रस्सी टूट गई है, इत्तेहाद पारा पारा हो गया है। लोगों ने किताबुल्लाह को छोड़ दिया, सुन्नत रसूल को छोड़ा, मुख्तलिफ रास्तों पर चले गए। वो किताबुल्लाह, वो सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस पर सहाबे किराम चलते रहे, उस रास्ते को छोड़ने की वजह से। अच्छा, क्यों किताब सुन्नत के बजाय हम सहाबे किराम के रास्ते की बात करते हैं? क्योंकि उसने बरता है, किताबो सुन्नत पर चल करके चलते हुए अल्लाह के नबी को देखा है, खुद चले हैं और खुद उसे अमानत के साथ आगे की नस्लों तक पहुंचाया है। इसलिए मेरे भाइयों, कैसे चलना है, कैसे बरतना है किताबो सुन्नत को, कैसे अमल करना है किताबो सुन्नत के ऊपर, ये रास्ता तो हमें सहाबे किराम के जरिए से मिलेगा। इसलिए ये बात हम याद रखें कि सहाबा का रास्ता छोड़ने की वजह से जो सबसे बड़ा खसारा जो हुआ है, सबसे बड़ा नुकसान जो हुआ है और जो अंजामे बद हुआ है, वो क्या है कि उम्मत एक न रही, फिरकों में तकसीम हो गई। वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीसें जिसमें आप बार बार सहाबा को
ये समझाते थे अलग थलग टुकड़े टुकड़े नहीं होना। अल्लाह के नबी को इतना भी गवारा नहीं था मेरे भाइयों कि किसी सफर के दौरान रास्ते में जंग से वापस होते हुए या जाते हुए अल्लाह के नबी ये भी गवारा नहीं करते थे कि अल्लाह के नबी के सहाबा दूर दूर होकर के बैठे। आप चाहते थे कि सब एक जगह इकट्ठा होकर के बैठे, एक चादर अगर ऊपर डाल दी जाए तो सबको वो चादर अपने साये में ले ले, सबको ढांप ले। इतना फिक्र करने वाली बात और हालत क्या हो गई। उन्हीं सहाबा का रास्ता उम्मत ने छोड़ा तो न जाने कितने फिरकों में तकसीम हो गए। मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्गों, ये एक बात हो गई इख्तिसार के साथ। दूसरा मसला ये पैदा हुआ कि सहाबे किराम का रास्ता छोड़ा तो हमने सुन्नत का रास्ता भी भुला दिया, हमने सुन्नत को भी फरामोश कर दिया। हम अलग अलग बिदआत को ईजाद करने वाले या ईजाद करने वालों की बिदअतों पर चलने वाले बन गए। यानी सहाबा का मनहज छोड़ने का अंजाम ये हुआ कि बिदआत से उम्मत भर गई, उम्मत बिदात के पीछे भागने लगी। आपको सिर्फ इशारा करना चाहता हूं, याद करें हजरत अब्दुल्लाह इब्न मसूद रजी अल्लाह तआला अन्हु, अबू अब्दुर्रहमान का वाकया आप जानते हैं ना, कूफा की जामे मस्जिद का वाकया आप याद करें। जब उन्होंने उस बिदात को देखा था अपनी आंखों से, सौ सौ मरतबा सुभान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाहु अकबर कहलाने वाली बात, उस वक्त हजरत अब्दुल्लाह, हजरत अबू अब्दुर्रहमान, हजरत अब्दुल्लाह इब्न मसूद रजी अल्लाह तआला अन्हु ने क्या कहा था, जब उनसे पूछा कि तुमने क्या शुरू कर रखा है, उन्होंने कहा हमारा मकसद तो नेकी का है, हम अल्लाह की तस्बीहात, तकबीरात, तहरीलात करना चाहते हैं, हम भलाई चाहते हैं। मा अरदना इल्लल खैर, हमारा मकसद तो भलाई है। क्या कहा था, कम मिन मुरीदिन लिल खैर लन युसीबहु, कितने ऐसे लोग हैं भलाई की चाहत तो रखते हैं लेकिन उन्हें भलाई कभी नहीं मिलती है। उसके बाद मेरे भाइयों, इब्न मसूद ने क्या कहा था, लकद लकद उद्दिल तुम अला अस्हाब मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आओ आगे क्या, या तो तुमने ये काम करके सहाबा से अपना ऊंचा मकाम बना लिया है, सहाबा से ज्यादा फजीलत वाले हो गए हो, आओ जी तुम भी बिदअतिन ज़ुल्मन, या फिर तुमने जाती करते हुए बिदतें ईजाद कर ली हैं। अल्लाह के नबी सल्लम के कपड़े अभी पुराने नहीं हुए हैं, आपके प्याले अभी नहीं टूटे हैं, तुमने इतने जल्दी वही हकुम या उम्मत मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ए उम्मत मुहम्मद के लोगों, बर्बादी है तुम्हारी, बर्बादी है तुम्हारी, अभी नबी के कपड़े पुराने नहीं हुए, आपके प्याले नहीं टूटे, इतनी जल्दी तुमने बिदात ईजाद कर ली। पहली बात तो नहीं हो सकती है कि तुम्हें सहाबे किराम पर फजीलत हासिल हो जाए, अल्लाह के नबी से ऊंचे मकाम पर पहुंच जाओ, सहाबे किराम के मकाम से ऊंचे मकाम पर पहुंच जाओ। दूसरा ही मसला है कि तुमने दीन के अंदर बिदात ईजाद कर ली है। तो ये नुकसान हुआ कि नहीं हुआ, ये अंजाम है सहाबा का रास्ता छोड़ने का कि उम्मत सुन्नत से बरगश्ता हो गई और बिदात के रास्ते पर चल पड़ी। कितनी बिदतें हैं कोई गिन के बताएगा, बिदात दर बिदात रास्ता, मेरे भाइयों सिलसिला थमने का नाम नहीं ले रहा है। बिदतें जो मारूफ बिदतें हैं समाज में मुआशरे में चलने वाली, ऐसा लगता है कि हर साल डेवलपमेंट की तरफ जा रही हैं, नई नई चीजें, नए नए इजाफे होते जा रहे हैं, जमाने की तरक्की के साथ साथ बिदतों में भी इजाफे होते जा रहे हैं। तो क्यों, इसलिए कि सहाबा का रास्ता छोड़ा तो बिदतों के अंदर दाखिल हो गए। ऐसे ही मेरे भाइयों, ये नुकसान ये भी हुआ, ये अंजाम हुआ उम्मत का, उम्मत ने सहाबा की डगर छोड़ दिया तो अंजाम क्या हो गया, अंजाम ये हो गया कि सहाबा का रास्ता छोड़ने की वजह से, उनका मनहज छोड़ने की वजह से उम्मत के लोगों को दीन की सही समझ भी नहीं मिलती। फहम दीन इस्लाम का तो सही फहम उससे उम्मत के लोग महरूम हो गए जिन्होंने भी सहाबे किराम का रास्ता छोड़ा। सहाबे किराम का रास्ता छोड़ने की बात, उनकी मनहज को छोड़ने के बाद यही हाल होगा मेरे भाइयों कि दीन इस्लाम की सही समझ भी हमें हासिल नहीं होगी। और मैं आपको मिसाल बताता हूं, मिसाल बताने में वक्त तो जाएगा लेकिन मैं इशारा करना चाहता हूं मेरे भाइयों, बहुत सारी मिसालें हैं, एक दो मिसाल की तरफ इशारा कर दूं ताकि बात वाजे हो जाए, क्योंकि ये बराहे रास्त नुसूसे किताब और सुन्नत से ताल्लुक रखने वाली चीज है। कुरान करीम की आयात को कैसे समझना है, अल्लाह के नबी के हदीसों को कैसे समझना है, बराहे रास इसका ताल्लुक है फहमे सहाबा,
फिकह सहाबा, सहाबे किराम की फिक्र, उनका फहम, उनकी समझ, ये बहुत जरूरी है। जब सहाबा का रास्ता छोड़ दिया उम्मत के लोगों ने, तो फिर मुश्किल ये हो गई कि दीन की सही समझ भी उनसे उठा ली गई। कुरान करीम की आयत करीम, इन सफा वल मरवा मिन शाइरिल्लाह फमन हज البيت واعتمر فلا جناح عليه ان يطوف بهما। आयत करीमा में अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है, सफा मरवा अल्लाह की निशानियों में से हैं, जो तवाफ करे यानी जो सही करे मेरे भाइयों, उसके लिए हरज नहीं है, फला जुनाह अलैही, उस पर कोई गुनाह नहीं है, अन यत्तवफ बिहिमा, कि वो सफा मरवा का तवाफ करे, सफा मरवा की सही करे। हजरत उरवा रजी अल्लाह रहमतुल्लाह अलैह, हजरत उरवा जो अब्दुल्ला बिन जुबैर के बेटे हैं, हजरत असमा के मेरे भाइयों, उरवा बिन जुबैर ने अम्मा आयशा से कहा, ए उम्मुल मोमिनीन आयशा, ये बताइए कि आयत करीमा का माना क्या है, मैं जब आयत पढ़ता हूं फला जुनाह अलैहि अन यत्तवफ बिहिमा, जो हजरे जो सफा मरवा के इन दोनों पहाड़ियों का तवाफ न करे यानी सही न करे, फला जुनाह अलैहि, उस पर कोई गुनाह नहीं है। तवाफ जो सफा मरवा का की सही कर ले, उस पर कोई गुनाह नहीं है। मुझे ये आयत पढ़ के ये समझ में आता है कि अगर सफा मरवा की सही न की जाए तो कोई गुनाह नहीं, क्योंकि अल्लाह तबारक व तआला क्या फरमाता है, जो सफा मरवा के पास जाए, सफा मरवा के पास जाए और उन दोनों का तवाफ कर ले यानी सही कर ले, उस पर कोई गुनाह नहीं है। इसका मतलब यह है कि करने पर गुनाह नहीं है तो ना करने पर भी कोई गुनाह नहीं है। मुझे ऐसा लगता है आयत करीमा से। हजरत उम्मुल मोमिनीन आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने क्या कहा, कैसी बात कह रहे हो, अगर वही बात होती जो तुम कह रहे हो कि सफा मरवा की सही ना करने पर भी कोई गुनाह नहीं है, तो अल्लाह तबारक व तआला फरमाता, फला जुनाह अलैहि अल्ला यत्तवफ बिहिमा, जो सफा मरवा की सही ना करे उस पर भी कोई गुनाह नहीं है, अल्लाह तबारक व तआला ये फरमाता। लेकिन अल्लाह ने ये तो नहीं फरमाया ना, अन यत्तवफ बिहिमा, जो तवाफ करे उस पर कोई गुनाह नहीं है। ये अल्लाह तबारक व तआला की आयत करीमा का माना हजरत आयशा ने रजी अल्लाह तआला अन्हा ने समझाया। मसला क्या था, बताया मामला क्या है, तुम तो ताबई हो, बाद में आए हो, तुमने अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की जिंदगी नहीं पाई, आयत करीमा कब उतरी तुम्हें नहीं पता, आयत करीमा का सियाक क्या है, उसका शान नुजूल क्या है, पस मंजर क्या है, तुम्हें नहीं मालूम है। हमें मालूम है, ये पुरानी बात है, उस वक्त की बात है जब लोग मनात की पूजा किया करते थे, उस वक्त उनका मसला ये था मुशरिकीन का कि वो लोग, ये उनका यकीदा था कि जो मनात की पूजा कर ले वो अगर सफा मरवा की सही ना करे तो कोई हर्ज की बात नहीं, या सफा मरवा की सही करना गुनाह समझते थे, ये उनका नजरिया था। अब यही मामला चलता था इस्लाम से पहले, इस्लाम जब आ गया, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने हज और उमरे के अहकाम बतलाए, तो सहाबा ने अंसार ने पूछा, अल्लाह के नबी हम लोग इस्लाम की आमद से पहले तो ऐसा ऐसा करते थे, अपने हज और उमरे में हम सफा मरवा की सही करना गुनाह समझते थे, तो अब इस्लाम के बाद आप बता रहे हैं जो हज का उमरे का तरीका, इसमें हमें सफा मरवा की सही करनी है या नहीं करनी है, ये सहाबा ने आकर के पूछा। तो अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने जवाब दे, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम जवाब देते उससे पहले अल्लाह तबारक तआला का कलाम उतर गया और ये बताया कि नहीं, तब सफा मरवा की सही करने में कोई गुनाह की बात नहीं है, तुम उस वक्त गुनाह समझते थे, अब वो मामला खत्म हुआ, कोई गुनाह की बात नहीं है। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद सफा मरवा की सही करके हज में उमरे में आपने बतला दिया कि इसकी हैसियत दीन इस्लाम में क्या है। तो देखा आपने, अगर सहाबी ये रसूल हजरत उम्मुल मोमिनीन आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा ने अगर ये माना न बतलाया होता, ये बात न समझाई होती आयते करीमा के सिलसिले में, तो उरवा जैसे ताबई जो सहाबे किराम के बीच में रहने वाले, उसी मक्के में और खालिस अरब के माहौल में रहने वाले, उनसे भी कितनी बड़ी चूक हो रही थी कि वो सफा मरवा की सही को समझते थे कि ना करने में भी कोई हर्ज की बात नहीं। तो सहाबे किराम के मनहज की वजह से दीन की सही समझ मिलती है। और यही मसला हम जानते हैं ना, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था, इन्ना शिर्का लज़ुल्मुन अज़ीम, सहाबे किराम से फरमाया था। उसके अलावा मेरे भाइयों और बहुत सारी आयतें जिसके अंदर इस बात का पता चलता है, वला तुल्कू बिअयदीकुम इलत्तहलुका,
अपने हाथों को हिलाकत में ना डालो, अपने हाथों को हिलाकत में ना डालो। एक जंग के मौके पर, जंग के मौके पर एक सहाबी रसूल उठे और पूरी बामर्दी के साथ, बहादुरी के साथ पूरी फौज के बीच में घुस गए और तलवार चलाते हुए और हथियार चलाते हुए बहुत बामर्दी के साथ जिहाद किया। जब ये मंजर देखा बाद लोगों ने जो मौजूद थे, तो उन्होंने कहा, या अल्लाह, ये आदमी तो अपने आप को हिलाकत में डाल चुका है, इतनी बड़ी भीड़ में निकल गया, इतनी बड़ी भीड़ में घुस गया, इस बेचारे का न जाने क्या हाल होगा, ये तो अपनी जान गंवा देगा, अपने आप को हिलाक कर लेगा। ये बात कही किसी ने, तो उसी मजलिस में हजरत अबू अय्यूब अंसारी रजी अल्लाह तआला अन्हु मौजूद थे। अबू अय्यूब अंसारी मशहूर सहाबी आप जानते हैं, जिनको बेज़बान रसूल कहा जाता है। मेरे भाइयों सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उन्होंने फौरन समझ लिया कि आयत करीमा को दूसरी जगह फिट किया जा रहा है। आयत करीमा इस मौके के लिए नहीं है कि कोई आदमी लड़े, मैदान जिहाद में उतर जाए और ऐसे माहौल में उसे कहा जाए कि अपने आप को हिलाकत में डाल रहा है। उन्होंने कहा, देखो, तुम जो आयत करीमा का माना समझ रहे हो वो माना नहीं है आयत करीमा। आयत करीमा का माना यह है कि मसला यह है कि आयत करीमा हमारे बारे में उतरी है, अंसारी सहाबा के बारे में उतरी है, अंसार के बारे में। मसला यह था कि हम लोगों ने इस्लाम का दिफा किया, इस्लाम से मोहब्बत की, इस्लाम के लिए जान माल की कुर्बानी पेश की, और जब धीरे धीरे इस्लाम मजबूत हो गया, इस्लाम को कुव्वत और शौकत मिल गई, तो हम लोग आपस में बात करने लगे चुपके चुपके कि अब तक तो हम इस्लाम की खिदमत कर रहे थे अपनी जान माल से, और अब इस्लाम मजबूत हो चुका है, अब हमें इसकी जरूरत नहीं है, अब हमें जरा कारोबार की तरफ तवज्जो देना चाहिए, कमाई धमाई करना चाहिए, बैलेंस करना चाहिए, घर बनाना चाहिए, जमीन जायदाद का इंतजाम करना चाहिए, यानी अपनी दुनिया बनानी चाहिए। कहते हम लोग ये आपस में बात कर रहे थे इस सोच के हवाले से कि ऐसा हमें करना चाहिए, उस पर यह आयत करीमा उतरी है। आयत करीमा इस पर उतरी है कि अगर तुमने दुनियादारी को अख्तियार किया, कारोबार, बैलेंस, रोजी रोटी के पीछे इतना भागना कि दीन की हिमायत करने से तुम अगर पहलू तही अख्तियार कर लोगे, तो याद रखो ये काम हिलाकत में डालने वाला काम होगा। तो मैदान जिहाद में उतरने का नाम हिलाकत नहीं है, बल्कि दुनियादारी का नाम हिलाकत है। जो ऐसा करेगा वो अपने आप को हिलाकत में डाल देगा। तो अबू अय्यूब अंसारी सहाबी ने समझाया कि आयत करीमा का मतलब क्या है, वरना सहाबे किराम के अलावा जो लोग मौजूद थे, ताबीन, वो ये समझते थे कि हिलाकत का माना यह है कि कोई आदमी निहत्था होकर के मैदान कारजार में कूद पड़े, तो ये हिलाकत है। मेरे भाइयों, ये मिसाल है, ऐसी बहुत सारी मिसालें हैं कुरान करीम की आयात की मिसालें, और ऐसे ही अहादीसे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मिसालें। अगर हमने सहाबे किराम के मुताबिक, उनके मनहज के मुताबिक नहीं समझा, तो याद रखो कि दीन इस्लाम की सही समझ हमें हासिल नहीं हो सकती। मौजूदा दौर के जो फिरके हैं बहुत सारे, उनके यहाँ जो इन्हिराफात पाए जाते हैं, उसकी बुनियादी वजह यह है कि उन्होंने अपने दीन को समझने के हवाले से सहाबे किराम के फहम को, उनके मनहज को पीछे डाल दिया है। ऐसे ही मेरे भाइयों, ये नुकसान और क्या अंजाम हुआ, सहाबा का मनहज छोड़ने का अंजाम क्या हुआ? मेरे भाइयों, सहाबा का मनहज छोड़ दिया लोगों ने, तो लोगों ने सहाबा का मनहज छोड़ा, अंजाम ये हुआ कि लोग बगावत के रास्ते पर चल पड़े, अपने इमाम से बगावत, हाकिम वक्त से बगावत, मुसलमानों के अमीर से बगावत, खलीफे वक्त से बगावत। इस मामले में उनसे ऊंचा मकाम पाने वाला कोई नहीं है। अब इस्लामी निजाम, इस्लामी अमारत, हुकूमत जब भी दुनिया के अंदर किताब और सुन्नत के सहाबा के मनहज के मुताबिक कायम होगी, उसका मकाम होगा जैसे सऊदी अरब का मकाम है, लेकिन वो दर्जा जो खिलाफत राशिदा का हासिल हुआ, वो दर्जा आप क़यामत तक किसी और को हासिल नहीं होगा। हजरत सहाबे किराम का मकाम, हजरत अबू बकर, उमर, उस्मान, अली रजी अल्लाह तआला अजमईन का मकाम मेरे भाइयों, और उनकी खिलाफत का मकाम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जबान से साबित है। याद करें, जब सहाबा का मनहज छोड़ा तो खुरूज की राह पर चल पड़े, बगावत का झंडा उठा लिया, मार धाड़ का रास्ता अख्तियार कर लिया, काफिर बनाने का तरीका शुरू कर दिया, इस्लाम से खारिज करने का झंडा उठा लिया लोगों ने। मेरे भाइयों, कोई शऊर नहीं कि कब किस पर कुफ्र का हुक्म लगाया जाएगा, कब कौन दीन इस्लाम से खारिज होगा, उसका जाब्ता क्या है,
और कब इमाम वक्त के खिलाफ बगावत का झंडा उठाया जा सकता है, कोई शऊर नहीं। अपनी हवस, अपनी ख्वाहिशात नफसानी, अपनी अकलानियत, अपनी दानिश्वरी की बुनियाद पर लोगों ने सहाबा का रास्ता छोड़ा, तो ये रास्ता मेरे भाइयों खुरूज का रास्ता अख्तियार कर लिया। और ये मामला हमें और आपको अपनी माथों की निगाहों से दिखाई देता है हजरत अली बिन अबी तालिब रजी अल्लाह तआला अन्हु के दौर में। आपको याद है ना तहकीम वाले मसले में, तहकीम वाले मसले में हजरत अली बिन अबी तालिब रजी अल्लाह तआला अन्हु से एक बहुत बड़ी तादाद ने बगावत कर लिया, कहा हम आपको खलीफा नहीं मानते, हम आपको अमीरुल मोमिनीन तस्लीम नहीं करते, आपने फला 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 मसला पैदा कर दिया है, इसकी वजह से आप अब हमारे अमीरुल मोमिनीन बाकी नहीं बचे। और 6000 लोग एक पिंडाल डाल करके, एक छावनी बना करके वहां इकट्ठा हो गए, हजरत अली बिन अबी तालिब के खिलाफ हो गए। हजरत अली बिन अबी तालिब ने कहा याद रखो ये बगावत तो कर रहे हैं लेकिन जब तक ये अलग थलग तो हो गए हैं, लेकिन जब तक कोई एक्शन इनकी तरफ से नहीं आएगा तब तक मैं कोई कदम इनके खिलाफ नहीं उठाऊंगा। ये रवादारी थी उनकी। मेरे भाइयों बिलाखिर हुआ क्या, हजरत इब्ने अब्बास रजी अल्लाह ताला उन्होंने हजरत अली से इजाजत मांगी, ए अमीरुल मोमिनीन इजाजत दीजिए मैं इन बागियों से जाकर के मिलना चाहता हूं, ये क्यों बगावत की राह पर आए हैं मैं जानना चाहता हूं, समझाना चाहता हूं। बहरुल खुलासे कलाम ये कि इजाजत लेकर के गए, वहां बड़ी सारी बातें हुई, उनसे पूछा कि तुमने क्यों बगावत की है, क्यों तुम अली बिन अबी तालिब को अपना खलीफा और अमीर नहीं मानते। उन्होंने कई बातें थी उनके पास लेकिन 3 बातें उन्होंने पेश की, वो बातें पेश करने का मौका नहीं है, आपने सुना होगा शेख अबू जैद साहब से। तो बहरहाल खुलासा क्या है, खुलासा ये है कि उन्होंने क्या कहा, उन्होंने कहा ऐ लोगों जिन लोगों ने बगावत की है मैं अली बिन अबी तालिब के पास से आ रहा हूं, जो सहाबी रसूल हैं, जो मुहाजिर हैं, जो कुरैशी हैं, जो दामाद रसूल हैं और इल्म का एक बहुत बड़ा पहाड़ है, और मैं अंसार के पास से आ रहा हूं और मैं मुहाजिरीन के पास से आ रहा हूं, और तुम लोगों ने बगावत की है अली बिन अबी तालिब के खिलाफ। ये बगावत जो तुम कर रहे हो, तुम कहते हो कि यहां मुखालफत की, यहां मुखालफत की, यहां मुखालफत की, 3 मुखालफत बता रहे हो। मैं तुम्हें बताना चाहता हूं कि ये 3 मुखालफत जो तुमने शुमार कर ली, बना ली और बगावत का झंडा उठा लिया, ये तुम गलत समझ रहे हो, तुम्हारी समझ गलत है, तुमने सहाबा की समझ नहीं रखा, इसलिए तुमने बगावत का झंडा उठा लिया। और उस वक्त उन्होंने एक बात कही थी, वही बताने के लिए हमने ये वाकया जिक्र किया है। उन्होंने क्या कहा, तुम लोग 6000 की तादाद में हो, तुम में अल्लाह के नबी के सहाबा मुहाजिर और अंसार में से एक आदमी भी नहीं है, तुम्हारे अंदर एक भी सहाबी नहीं है, ना कोई मुहाजरीन में से है ना कोई अंसार में से है, तुम सब के सब सहाबियत के मकाम से नीचे हो, बाद के लोग हो। अगर तुमने सहाबा का रास्ता अख्तियार किया होता तो बगावत का झंडा नहीं उठाया होता। तुमने बगावत जो की है वो इसीलिए की है। अली बिन अबी तालिब रजी अल्लाह, उमर बिन हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास रजी अल्लाह तआला उन्होंने उनके 3 शुबहात को सुना और उसका जवाब दिया, मुतमईन कर दिया, क्योंकि सहाबी रसूल थे, तर्जमानुल कुरान थे, दीन इस्लाम की गहरी बसीरत रखने वाली शख्सियत थी। उन्होंने समझाया, अल्लाह के फजल करम से 2000 खारजियों ने तौबा कर लिया और उनसे अलग थलग होकर के हजरत अली बिन अबी तालिब के हाथ पर दोबारा बैत कर लिया, लेकिन 4000 लोग बदस्तूर बगावत के रास्ते पर चलते रहे। तो क्यों बगावत किया भाई, झंडा क्यों उठाया बगावत का अली बिन अबी तालिब के खिलाफ, इसलिए कि सहाबा का रास्ता छोड़ दिया, सहाबी एक भी नहीं था, कोई एक भी सहाबी बगावत में शामिल नहीं रहा। ये अल्लाह तबारक व तआला का फ़ज़्लो करम है, ये सहाबियत का शरफ है, मकाम है कि हम उनके रास्ते पर चलेंगे तो हम भी किसी इनहिराफ की तरफ, जलालत की तरफ नहीं जाएंगे। मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्गों, आज जो बगावत के झंडे उठाए जा रहे हैं, सुबह शाम दंगों की खबरें, साजिशों की खबरें, माजी करीब के अंदर बहुत सारे ऐसे इकदामात जिससे जानों का नुकसान हुआ, मालों का नुकसान हुआ, आबरू जाए हुई, मुमतलकात जाए हुए, आज भी जहां जहां ऐसे दंगे चल रहे हैं जिसको लोगों ने जिहाद का नाम दे रखा है, ये सब का सब मेरे भाइयों, ये सब का सब खुरूज है मुसलमानों के हुक्मरान के खिलाफ।
और वजह यही है कि सहाबा का मनहज इनके हाथ से छूट चुका है। सहाबा के रास्ते पर चलते तो कभी ये कदम नहीं उठाते। जाओ मुताला करके देखो, हजरत उस्मान गनी रजी अल्लाह तआला अन्हु का वाकया, हजरत अली बिन अबी तालिब का वाकया, हजरत मुआविया का वाकया जाकर के देखो, तब जाकर के तुम्हें पता चलेगा कि सहाबे किराम ने इस तरह के नाजुक हालात में कौन सा रास्ता चल करके उम्मत के सामने पेश किया है। मेरे भाइयों, ऐसे ही और क्या है, और सहाबा का रास्ता छोड़ने का अंजाम क्या हुआ? उस हवाले से एक बात यह है कि जब सहाबा का रास्ता छोड़ा तो लोगों को, उम्मत के उन लोगों को जिन्होंने सहाबा का रास्ता छोड़ा, फितनों ने उन्हें घेर लिया, उन्होंने फितनों ने घेर लिया, उन्हें फितने की जद में आ गए, फितनों में उलझ गए, यह हालत हो गई उनकी। याद रखो, सहाबा ने उम्मत को फितने से बचाया है। एक मिसाल खाली याद दिलाने के लिए आपके सामने पेश करना चाहता हूं और याद दिलाना चाहता हूं, वाकया सबको मालूम है। नबी मोहतरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात हो गई। आपकी वफात के बाद मेरे भाइयों मदीने का क्या हाल हुआ? जकात का इनकार करने वाले खड़े हो गए, मुर्तद होने वाले खड़े हो गए, इस्लाम के खिलाफ, मदीनतुर रसूल के खिलाफ बगावत करने वाले खड़े हो गए। कितना बड़ा फितना था, मुर्तदीन का फितना, इनकार जकात का फितना, और दंगा करने की जहनियत पैदा हो गई। उस मौके पर मेरे भाइयों, हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु का जो स्टैंड था, उनका जो मकाम था, जो बात उन्होंने कही थी, उसकी बुनियाद पर उम्मत को फितनों से बचाया गया था। मेरे भाइयों, उस हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु का जो उस वक्त स्टैंड था, वो देखने के काबिल है, समझने के काबिल है, कितनी जुरत के साथ, कितनी हिकमत के साथ, कितनी दानाई के साथ उन्होंने उम्मत को फितनों से बचाया। इसी बात को हजरत अली इब्ने मदीनी रहमतुल्लाह अलैह ने, इमाम बुखारी के उस्ताद कहते हैं, अअज्जल्लाहु हादा दीना, अअज्जल्लाहु हादा दीना बि अबी बकर सिद्दीक यौम रिद्दा व बि अहमद इब्न हंबल यौम महना। कहते हैं कि अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु के जरिए से अल्लाह तबारक व तआला ने इस दीन को ताकत अता फरमाई थी, इज्जत बख्शी थी, फितनों से नजात दी थी उम्मत के लोगों को। और यही रास्ता जब चलते रहे, यही रास्ता चलते चलते वो वक्त भी आया, हजरत इमाम अहमद बिन हंबल, इमाम अहले सुन्ना का दौर आया। उस वक्त फितने खल्क कुरान चल रहा था, उस वक्त भी इस फितने से नजात दिलाने का कारनामा अल्लाह तबारक व तआला ने हजरत इमाम अहमद बिन हंबल के सर पर बांधा था। अहमद बिन हंबल डट गए, क्या रास्ता है सहाबा का, क्या रास्ता है ताबीन का, उसी रास्ते पर चल करके, मैं कुरान करीम को मखलूक नहीं कह सकता, लाओ अल्लाह का कलाम, लाओ नबी का फरमान, लाओ सहाबे किराम का कोई मौकिफ जिसमें कहा गया हो कि कुरान करीम मखलूक है, तो मैं भी कुरान करीम को मखलूक कह देता हूं, बल्कि उसके मखलूक होने का ऐलान कर देता हूं। और अगर नहीं लाते हो तो अहमद बिन हंबल कभी कुरान करीम को मखलूक मानने के लिए तैयार नहीं। तो याद रखें, सहाबे किराम का रास्ता छोड़ेंगे तो फितनों की जद में चले जाएंगे मेरे भाइयों, हिलाक हो जाएंगे, जलालत आ जाएगी, हिलाकत आ जाएगी। इसलिए जरूरी है कि हम क्या करें, सहाबे किराम का मौकिफ, सहाबे किराम का रास्ता, सहाबे किराम का मनहज हमेशा पकड़ करके रखें। ऐसे ही मेरे भाइयों, दो तीन बातें और भी इख्तिसार के साथ बयान करके खत्म करता हूं। सहाबे किराम का रास्ता जब लोगों ने छोड़ा तो क्या हुआ मेरे भाइयों, एक मामला यह भी हो गया कि उम्मत अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खालिस इत्तिबा से हटकर उम्मतियों को अपना पेशवा बनाने लगी, और तकलीद की, अंधी तकलीद की वबा, तकलीद शख्सी की वबा, कुरान के मुखालिफ मसलक, सुन्नत के मुखालिफ मसलक, लोगों ने उसे हतमी करार दिया। फला इमाम का मसलक, फला इमाम का मसलक, फला इमाम का मसलक। मेरे भाइयों, सहाबा का रास्ता छोड़ा तो उम्मतियों के गले का पट्टा, उम्मत के लोगों का, उम्मत के उलमा का, उम्मत के अइम्मा का, मेरे भाइयों, पट्टा अपने गलों में डालने पर मजबूर हो गए। ये कितना बड़ा मसला है मेरे भाइयों, कितना बड़ा मसला है। यही मसला अगर अंदरून इस्लाम और अंदरून मुसलमान देखा जाए तो बड़ा खतरनाक फितना है। मस्जिदें बटी हुई हैं, मदरसे बटे हुए हैं मेरे भाइयों, कब्रें भी बटी हुई हैं, इलाके बटे हुए हैं,
किताबें बटी हुई हैं, मनहज बटा हुआ है, इसलिए कि लोगों ने उम्मत को चार टुकड़ों में बांट रखा है, और वो भी 300 साल के बाद, 300 साल के बाद। मेरे भाइयों, ये मसला वही समझ में आ गया था जब हजरत रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के मुकाबले में अबू बकर सिद्दीक का नाम लिया गया था, हजरत उमर बिन खत्ताब का नाम लिया गया था कि हजरत उमर बिन खत्ताब, अबू बकर सिद्दीक और उमर बिन खत्ताब, ये दोनों साहिबैन जो हैं, साहिबैन शेखैन, ये लोग हज तमत्तो के बारे में अलग मौकिफ रखते हैं। तो उसी वक्त इब्न अब्बास ने कहा था, हजरत अब्दुल्ला बिन उमर ने कहा था, हमारे सामने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है, हम आपकी हदीस के सामने अबू बकर सिद्दीक को, उमर बिन खत्ताब की बात को मानने के लिए तैयार नहीं है। किसकी पैरवी करें, अपने बाप की कौल की मसलक की पैरवी करूं या मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मसलक की पैरवी करूं? तो उम्मत की, नबी के सामने उम्मतियों का मसला, चाहे वो सहाबे किराम क्यों ना हो, चाहे वो बकर सिद्दीक और बिन खत्ताब क्यों ना हो, ये मसला उस वक्त भी आया था, और ये बात उम्मत के सामने सहाबे किराम ने नुमाया करके बतला दी, वाज़ह कर दिया कि हुक्म रसूल के सामने, फरमाने रसूल के सामने किसी आला से आला उम्मती की बात को भी खातिर में नहीं लाया जा सकता। तो उम्मत ने जब सहाबा का मनहज छोड़ा तो तकलीद का पट्टा अपने गलों में डाला। मेरे भाइयों, और आज कुरान बयान करो, हदीस बयान करो, सहाबा का तरीका बयान करो, लोग कहते हैं हम फला मसलक के, हम फला मसलक के, फला मसलक के। मेरे भाइयों, अल्लाह वास्ते, अल्लाह वास्ते ये रास्ते अच्छे नहीं हैं। हमने कलिमा मोहम्मद रसूलुल्लाह का पढ़ा है, हमें इत्तिबा उन्हीं की करनी है। दुनिया में किसी की मुतलक इत्तिबा का हुक्म अल्लाह तबारक तआला ने अपने नबी के अलावा किसी को नहीं दिया है। कुल्लुन रादुन व मर्दूदुन अलै इल्ला साहिब हादल कब्र। हर आदमी की बात को लिया भी जा सकता है, हर आदमी की बात को ठुकराया भी जा सकता है, सिवाय इस कब्र वाले की बात के, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान के। आपकी बात को ठुकराया नहीं जा सकता, रद्द नहीं किया जा सकता, उसे किसी भी बुनियाद पर नकारा नहीं जा सकता। ये तो ये भी याद रखें कि सहाबा का मौकिफ छोड़ने की वजह से ये तकलीद की बंदिशें उम्मत के अंदर आ गई हैं, वरना वही समझा दिया गया था, अहदे सहाबा में समझा दिया गया था। मेरे भाइयों, कि किसी उम्मती का तस्किरा अल्लाह के नबी के सुन्नत के सामने नहीं किया जा सकता, और यही हमें जानना है। मेरे भाइयों, ऐसे ही हमें यह भी समझ लेना चाहिए कि इसका अंजाम यह भी हुआ कि जब लोगों ने सहाबे किराम का रास्ता छोड़ा तो फिर नतीजा यह हुआ कि लोगों ने अपनी हवस और ख्वाहिशात के मुताबिक करना शुरू कर दिया, अमल करना शुरू कर दिया, अकीदा बना लिया, मनहज बना लिया, फिक्र बना लिया, सोच बना ली। उन्हीं अफकार में से, उन्हीं अकीदों में से एक अकीदा ये भी था जिसे राफिजियत का अकीदा कहा जाता है, जिसे तशय्यो का अकीदा कहा जा सकता है, कहा जाता है, यानी सारा दीन सिर्फ और सिर्फ आले बैते रसूल के अंदर दाखिल कर दिया जाए। सारा दीन कहां है? आले बैते रसूल के अंदर। हजरत अली बिन अबी तालिब रजी अल्लाह तआला अन्हु, उनकी ज़ौजा हजरत फातिमा रजी अल्लाह तआला अन्हा, उनके बेटे हजरत हसन और हुसैन और मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, पूरा का पूरा। उसके बाद सारे सहाबे किराम पर तबर्रा, सारे सहाबे किराम को गाली, सारे सहाबे किराम की तकफीर, और सारे सहाबे किराम को दीन से मुर्तद साबित करने की साजिश चलने लगी। ये राफिजियत कहां से निकली है? ये सहाबा के मनहज को छोड़ने का नतीजा है। भला बताओ, सहाबे किराम के दौर में क्या किसी सहाबी का ये मौकिफ था कि हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु ने खिलाफत को गसब कर लिया है, उमर बिन खत्ताब ने खिलाफत को गसब कर लिया है, उस्मान गनी ने गसब कर लिया है, अली बिन अबी तालिब ने कभी कहा कि खिलाफत मुझसे गसब कर ली गई है, मुझे पहले नंबर पर मिलना चाहिए था, नहीं दिया गया, दूसरी मरतबा दूसरे नंबर पर भी नहीं दिया गया, तीसरे नंबर पर भी नहीं दिया गया, मुझे पीछे डाल दिया गया, चौथे नंबर पर दिया गया। यह मौकिफ किसका था? किस सहाबी का था? अगर सहाबे किराम के रास्ते पर चलते तो यह तशय्यो का रास्ता, राफिजियत का रास्ता नहीं खुलता। यह अंजाम हुआ उम्मत का पूरा कि उम्मत सहाबे किराम के बारे में, जिनका तज़किरा अल्लाह तबारक तआला ने अपनी किताब में किया, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किया, खुलफाए राशिदीन के सिलसिले में अबू बकर का मकाम सारे दुनिया में अंबिया के बाद सबसे ज्यादा ऊंचा है, दूसरे नंबर पर उमर बिन खत्ताब, तीसरे उस्मान गनी, चौथे अली बिन अबी तालिब रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमईन,
किसका मौकिफ था मेरे भाई, किसका अकीदा था ये, ये शीयत राफिजियत कहां से निकली? अली बिन अबी तालिब का दिफा करने की बात करते हैं, अली बिन अबी तालिब ने कभी नहीं कहा कि गसब किया गया। मेरे भाइयों ये अजीब गरीब बात, तो ये सहाबा के मनहज से हटने का नतीजा है। ऐसे ही मेरे भाइयों, ऐसे ही एक फितना ये भी पैदा हुआ, एक मसला ये भी आया सहाबा के मनहज से दूरी अख्तियार करने की वजह से, के लोगों ने दलाइल को, इल्म के उसूलों को, नुसूस को, किताब व सुन्नत को छोड़ करके और नतीजतन किताब व सुन्नत के उलमा को छोड़ करके अपनी अकल पर, अपनी दानिशवरी पर और अपनी लॉजिक पर अमल करना शुरू कर दिया। सहाबे के नाम का तरीका क्या था? अन यकूलू समिअना व अताना, अन यकूलू समिअना व अताना, ये सहाबे के नाम का रास्ता था, ये उनका मनहज था कि हुक्म इलाही आ जाए, हुक्म रसूल आ जाए, समिअना व अताना, हमने सुन लिया, हमने जान लिया और हम इताअत करने के लिए पूरे तौर पर आमादा है। अगर नबी ने कह दिया बैठ जाओ तो चौखट से बाहर एक पैर है, चौखट के अंदर एक पैर है, सहाबी रसूल उसी जगह पर बैठ जाता है। वहां क्यों बैठ गए? जुमे के दिन मस्जिद में दाखिल हुए हो, मस्जिद में आए हो, दो रकात पढ़ करके बैठो, वहां क्यों बैठ गए? अल्लाह के नबी मुझे नहीं मालूम, आपने कहा बैठ जाओ, मैंने वही आपके हुक्म पर अमल कर लिया, जहां था वहीं बैठ गया। एक दरवाजा, एक पैर दरवाजे से बाहर, दूसरा दरवाजे के अंदर, क्योंकि हुक्म रसूल है, हुक्म रसूल है, हम ये जानते हैं मेरे भाइयों। लेकिन चूचरा ऐसे वैसे क्यों वगैरह बहुत सारे तकल्लुफात करके दीन का खिलवाड़ किया गया, सुन्नत का मजाक उड़ाया गया, सुन्नत को रद्द कर दिया गया। ये मामला भी कहां से पैदा हुआ? सहाबे किराम के मनहज से इन्हिराफ के नतीजे में, सहाबे किराम के मनहज से दूरी अख्तियार करने की वजह से ये मामला इसीलिए पैदा हुआ है, इसीलिए पैदा हुआ है मेरे भाइयों, वरना ये मामला पैदा नहीं होता। यही होना, इस्तिस्लाम का जज्बा होना चाहिए। अकल ताबे है दीन के, अकल जरिया है, उसकी मदद हासिल करके, उसके जरिए से उसका सपोर्ट लेकर के कुरान और सुन्नत को समझो। इसलिए अकल दी गई है, अकल को हाकिम बनाने के लिए नहीं कहा गया है। मेरे भाइयों याद है ना आपको, मन काना मुस्तन्नन फलयस्तन्न बिमन कदमात, मन काना मुतअस्सियन फलयतअस्स बिमन कदमात। जिसे किसी को आइडियल बनाना हो, उसे चाहिए कि वो उनको आइडियल बनाए जो दुनिया से जा चुके हैं। और ये बयान करने वाले अबू हुरैरा, ये बयान करने वाले इब्ने उमर, ये बयान करने वाले और भी सहाबा, सहाबा कहते हैं जिसको आइडियल बनाना हो वो मर जाने वालों को आइडियल बनाए जो दुनिया से जा चुके हैं। सहाबी कहता है अपने साथियों के बारे में कि उनको आइडियल बनाओ। क्यों आखिर ऐसा भाई? फइन्नहुम अअमकुहुम इल्मन, क्योंकि वो सहाबा सबसे गहरे इल्म वाले थे। और क्या था मसला मेरे भाइयों? वकानू वका, और क्या? अकल्लुहुम तकल्लुफन अबरुन उम्मति कुलूबन, उम्मत में सबसे ज्यादा नेक दिल वाले सहाबे किराम थे, सबसे ज्यादा गहरे इल्म वाले थे, सबसे कम तकल्लुफ करने वाले थे। वकानू अलल हुदल मुस्तकीम, और वो हिदायत के रास्ते पर, सीधे रास्ते पर चलने वाले थे। ये सहाबा का तरीका था, क्या? अकल्लुहुम तकल्लुफन, कोई तकल्लुफ नहीं, अपनी राय, अपनी अकल, अपनी सूझबूझ, अपना नजरिया, अपनी लॉजिक। मेरे भाइयों ये सहाबे किराम का मनहज नहीं था। इसलिए जब सहाबा का रास्ता छोड़ दिया गया, आमन्ना व सद्दकना का रास्ता छोड़ा गया, समेना वाताना का तरीका छोड़ा गया, तो नतीजा ये हुआ कि उम्मत यहां तक पहुंच गई कि दीन उतरा हुआ है, कुरान उतरा, सुन्नत उतरा, नबी का फरमान मेरे भाइयों सहाबा ने अमल करके दिखा दिया। लेकिन लोगों ने अपनी अकलों को दीन में दाखिल करना शुरू कर दिया। मेरी अकल में ये बात नहीं आती इसलिए मैं नहीं मानता, मेरी अकल में ये बात नहीं आती इसलिए मैं कुरान की फलां आयत की तावील करता हूं, मेरी अकल में ये बात समझ में नहीं आती इसलिए बुखारी की हदीस है तो क्या हुआ मैं नहीं मानता, मेरी अकल में ये बात नहीं आती है तो अल्लाह के नबियों का मोजिजा है तो क्या हुआ मैं इन मोजिजात को नहीं मानता। ये रास्ता कहां से खुला? सहाबा का मनहज छोड़ने की वजह से खुला। और उम्मत की हालत यह हो गई कि लोग अकल परस्ती की तरफ चले गए,
हर आदमी दानिश्वर बनता है, हर आदमी लॉजिक लेकर के आता है, कुरान करीम को रद्द करता है, कोई फला हदीस को, कोई फला हदीस को, कोई फला हदीस को, दसियों बीसियों पचासों हदीसों को, सही बुखारी और मुस्लिम की हदीसों को भी रद्द कर दिया गया। कुरान करीम की आयात की तावील की गई, अल्लाह ताला के अर्श पर मुस्तवी होने की तावील की गई। हजरत मेरे भाइयों मूसा अलैहिस्सलाम का जो मौजजा था, समंदर पर लाठी मारने की वजह से खुश्क रास्ता निकल गया, पानी दोनों तरफ खड़ा हो गया, इसका इनकार किया गया, इसलिए कि अकल में ये चीजें नहीं बैठती हैं। मेरे भाइयों हमने किताब को, हमने सुन्नत को, हमने सहाबा की फहम को अपनी इस नाकिस और पलीद अकल की लोड़ी बना रखा है। यह हालत हो गई है उम्मत की, और इसीलिए हालत हुई है उम्मत की कि इन लोगों ने सहाबा का रास्ता छोड़ दिया है। और यह कायदा है, ये उसूल है कि उम्मत में आज जितने लोगों को, जितने लोग मुश्किलात में हैं, मुसीबतों में हैं, उम्मत की जो हालत है ये सिर्फ इस वजह से है कि सहाबा का रास्ता छोड़ दिया है। और क्यामत तक जब जब जो जो सहाबा का रास्ता छोड़ेगा, सहाबा का मनहज छोड़ेगा, उसे दूरी अख्तियार करेगा, यही हशर होगा, यही अंजाम होगा मेरे भाइयों। तो ये चंद बातें थी बतौर इशारा चंद बातें थी मेरे भाइयों, जिसमें ये बात हम आपके सामने रखना मकसद था कि गौर करके देखो कि सहाबा का रास्ता छोड़ने की वजह से उम्मत की हालत क्या हो गई। तो जो हालात हैं उम्मत के इसीलिए हैं कि सहाबा का रास्ता छोड़ दिया गया। इसलिए हमें अल्लाह तबारक व तआला से दुआ करनी है, अल्लाह से तौफीक मांगनी है कि अल्लाह तबारक व तआला हमें हमेशा मरते दम तक सहाबा के मौकिफ पर, उनके मनहज पर चलने की तौफीक अता फरमाए, उनके रास्ते पर हमें हमेशा चलने की कोशिश करने और उसी पर इक्तिफा करने की तौफीक अता फरमाए। मेरे भाइयों वो सहाबा, हम कभी सलफ कहते हैं, कभी हम सहाबा कह रहे हैं, गलत फहमी नहीं होनी चाहिए, ये सहाबा सबसे पहले सलफ हैं, सबके सलफ हैं, ये सहाबा ताबीन के भी सलफ हैं, ये सहाबा तबे ताबीन और ताबीन दोनों के सलफ हैं, आज तक सबके सलफ हैं, हमारे भी सलफ हैं। लेकिन याद रखें कि सहाबा का सलफ कोई नहीं है, बल्कि सहाबा अल्लाह के नबी की सुन्नतों को अपनी आंखों से देखने वाले हैं और अपनी आंखों से देख करके उसे अमल करने वाले हैं, अमानत के साथ अगलों तक पहुंचाने की जिम्मेदारी उठाने वाले हैं। इसलिए ये बात कह दी जाती है, गलतफहमी नहीं होनी चाहिए कि कभी ये सहाबा कहते हैं, कभी ये सलफ कहते हैं, तो तीन जमानों का नाम लेते हैं, तीन जमानों का नाम आज भी लेते हैं, अभी भी लेते हैं, लेकिन ये असास के एतबार से कि सहाबा उन असलाफ में पहले तबके के लोग हैं। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला उम्मत के इन फिरकों को, उम्मत के इन टोलियों को अल्लाह तबारक व तआला होश के नाखून लेने की तौफीक अता फरमाए, इन्हें सहाबे किराम के मनहज पर आने की तौफीक अता फरमाए, इन्हें अल्लाह तबारक व तआला इन्हराफ से, जलालत से, हिलाकत से बचने के लिए अल्लाह तबारक व तआला सहाबा की सोच अख्तियार करने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह तबारक व तआला वो तबका जो सहाबे किराम के मिशन पर चल रहा है, बहुत आजमाइशों में रहता है, बड़ी कुर्बानियों की हालत में रहता है, बड़े प्रोपेगंडे किए जाते हैं, अल्लाह तबारक व तआला हमें नाजुक से नाजुक हालत में इस्तिकामत के साथ, साबित कदमी के साथ, जमाओं के साथ अल्लाह तबारक व तआला हमें इसी मनहज पर कायम रहने की तौफीक अता फरमाए। आमीन रब्बिल आलमीन। तमाम अहबाब के शुक्रिया के साथ, जिम्मेदारान के, नौजवानों के, उलमा के और तमाम लोगों के शुक्रिया के साथ अपनी गुफ्तगू खत्म करता हूँ। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला हम सबको मनहज सलफ अख्तियार करने की तौफीक अता फरमाए, उसी पर जीने की और उसी पर मरने की तौफीक बख्शे। आमीन रब्बिल आलमीन। व सल्लल्लाहु वसल्लम व बारक अला नबीना मुहम्मद व अला आलिही व सहबिही अजमईन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।